हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा चैनल में। आप सभी लोगों को नमस्कार। मैं ये वीडियो स्पेशल पीडियाट्रिक के लिए बनाया हूँ, यानी कि 0 से 5 वर्ष के बच्चों के लिए। और ये वीडियो सिर्फ स्पेशल खांसी के लिए वीडियो है। खांसी में कौन सा दवा प्रयोग करना है, कौन सा दवा दें, कितना दें, तो ये देखिए ध्यान से। इसका नाम है प्रेस्कफ एक्सपी ड्रॉप्स और इसका कंपोजिशन है आपका एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, लेवोसोलाबेटामोल सल्फेट एंड एक्यूफेनासिन सिरप। यानी कि इसका कंपोजिशन है आपका 30 mg है एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड और लेवोसोलाबेटामोल है 1 mg और ग्यूफेनासिन है 50 mg। यानी कि ये काफ़ी खांसी में काफ़ी मददगार साबित है ये दवा। लेकिन स्पेशल खांसी के लिए मैं बता रहा हूँ। ऐसा ना हो कि आप खांसी और सर्दी दोनों में यही दवा दे दें, तो ये नहीं। खांसी के लिए मैं बता रहा हूँ, खांसी में बहुत मददगार साबित है। ये क्या करता है, वायुमार्ग मांसपेशियों को आराम देने में काफ़ी मदद करता है और इस प्रकार उसे चौड़ा कर बच्चों को सांस लेने में काफ़ी आसानी हो जाता है। इसका MRP ज़्यादा है नहीं, 45 रुपीज़ है। और ये दवा मैं प्रयोग किया हूँ और काफ़ी लोग किए हैं, अच्छा है। और ये दवा का मैन्युफैक्चर्ड है जेस्ट फार्मा। और भी बहुत सारे दवाइयाँ आती है यही कंपोजिशन में, यही बस कंपनी दूसरा बनाती है, यही सेम कंपोजिशन रहती है, कंपनी दूसरा बनाती है। बहुत सारे दवाएं मार्केट में हैं, मिल जाएगा कहीं से भी। तो ये दवा सिर्फ खांसी के लिए, नॉर्मल खांसी के लिए, ज़्यादा नहीं, नॉर्मल। दूसरा कंपनी में भी दवा बनाती है, देख लीजिए। दूसरा कंपनी में दवा का नाम है ब्रोजोजेडेक्स। ये भी सेम कंपोजिशन है जो मैं आपको बताया, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड HCl लिखा हुआ है, लेवोसोलाबेटामोल सल्फेट एंड ग्यूफेनासिन सिरप। तो ये देख रहे होंगे आप, इसमें लिखा हुआ है फॉर पीडियाट्रिक यूज ओनली, यानी कि ये सिर्फ बच्चों के लिए देना है, 0 से 5 साल के बच्चों के लिए। सिर्फ जो, जैसे बच्चा छोटा है तो डोजेज कम पड़ेगा, और बच्चा ज़्यादा बड़ा है, 5 साल का है, तो डोजेज ज़्यादा हो जाएगा, डोजेज बढ़ जाएगा, यानी कि उसमें ज़्यादा दवा देंगे। तो ये दवा आप देख रहे होंगे सेम कॉम्पोजिशन में है, बस कंपनी चेंज है, दूसरा कंपनी बनाई है इस दवा को। और ये दवा खांसी के लिए मददगार है। और अगर ज़्यादा खांसी है बच्चों को, ठीक नहीं हो रहा है तो, और गला भी घर घर कर रहा है, घर घर का आवाज़ आप लोग सुने होंगे, बच्चा में काफ़ी गला घर घर करती है, सांस लेने में समस्या होती है, तो इस दवा से काम चलने वाला नहीं है। अगर बच्चा का गला घर घर कर रहा है तो इस दवा से काम नहीं चलने वाला है। इसके जगह पे आप दूसरा दवा दीजिएगा, उसका नाम है वेंटेक्स PD, स्पेशल दवा है। मैं ये आप लोग को स्पेशल दवा बता दिया हूँ, वेंटेक्स PD। यानी कि इस दवा का कंपोजिशन आप लोग देखिए, सेलाब्यूटामोल एंड इटोफालिन सिरप। यानी कि इस सिरप इतना मददगार साबित है, समझिए खांसी के लिए, बच्चों में खांसी के लिए काफ़ी मददगार साबित है ये दवा। मतलब खांसी का रामबाण दवा समझिए, रामबाण इलाज दवा है ये। और इस दवा का इलाज स्पेशल दमा के इलाज का इस्तेमाल में किया जाता है। दमा यानी कि घर घर, यह वायुमार्ग मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है और उसे इस प्रकार चौड़ा करके सांस लेने में बच्चों को आसानी हो जाता है। और घर घर कर रहा है तो एक चीज़ और आप दीजिए इसके साथ। आप लोग सुने होंगे भाप दिलाने का, भाप दिलाता है बच्चा को, सुबह शाम भाप पड़ता है, काफ़ी लोगों बच्चा को पड़ा है। और तो इसी तरह से भाप भी दिला लीजिएगा सुबह शाम। और इसका डोजेज मैं बता देता हूँ आपको, वेंटेक्स PD का 2 ड्रॉप्स इससे दीजिएगा, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना है आपको 2 ड्रॉप्स। यानी कि इसको देना है आपको 2 ml सुबह शाम देना है, बाय द फिजिशियन। आप लोग डॉक्टर साहब से पूछ लीजिएगा 2 ml सुबह शाम देना है कि नहीं, 3 टाइम देना है। और उसके साथ ये भाप दिलाने का काम ज़रूर करिएगा सुबह शाम। इसमें एक ब्यूडासेल्स रिपल्स 0.5 mg का ये भाप देने वाला मशीन में डालेगा और इससे आपको बच्चा को भाप पड़ेगा। सुबह शाम भाप दिलाना है और ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ना ही आप लोगों को परेशान होना है, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। मैं ये आपको बिल्कुल कहता हूँ कि बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे।
ये ब्यूडा सेल्स हो गया। उसके साथ मैं तो डोजेज बता दिया हूँ आप लोग को कैसे करना है, सुबह शाम देना है इसको। और वेंटेक्स पीडी को 3 टाइम देना है, सुबह दोपहर शाम। और प्रेस्कफ एक्सपी हो गया, और मैं एक दवा बताया वो हो गया, उसको सुबह शाम देना है। नॉर्मल खांसी के लिए था वो दोनों दवा। और ये वेंटेक्स पीडी है जो आपको स्पेशल नॉर्मल खांसी नहीं है, स्पेशल खांसी यानी कि खांसी में भी दे सकते हैं। ये दवा प्रेस्कफ एक्सपी ना देकर ये वेंटेक्स पीडी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये भी ब्यूडा कार्ट है, भाप दिलाने वाला है, रिपल्स है। ये भी एक छोटा सा रहता है, थोड़ा सा लिक्विड रहता है इसमें, और भाप दिलाने वाला मशीन में इसे डाला जाता है और भाप दिलाया जाता है। और बस यही। आगे का वीडियो भी बनाऊंगा खांसी पे तो बन गया है, सर्दी पे बनाऊंगा, दस्त पे बनाऊंगा, जुकाम पे। बस मैं अपना वीडियो को ख़त्म करता हूँ। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार।